हे गाइस, वेलकम टू रिसोर्स पॉइंट। माई सेल्फ ऋषिका और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इंडियन पॉलिटी। तो आज हमारी लास्ट लेसन है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ में। मैं सारी कंप्लीट करा चुकी हूँ। आज सिर्फ हमें अटॉर्नी जनरल देखना है, तो वो भी देख के हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल जो टॉपिक है वो पूरी तरीके से कंप्लीट है। अब कल से हम लोग पार्लियामेंट देखेंगे क्योंकि काफ़ी लेसन वो लंबी रहेगी और काफ़ी चीज़ें हैं उसमें जानने के लिए। पार्लियामेंट आप एक बार समझ जाओगे ना तो पॉलिटी का आप समझो कि 30% आप समझ गए। ओके, आपको समझ में आ जाएगा कि क्या चीज़ें होती है क्या नहीं, और क्वेश्चन हमेशा वहीं से निकल कर आती है। तो इसलिए मैं कल से पार्लियामेंट स्टार्ट करूँगी। ओके, तो चलिए आज की लेसन स्टार्ट करते हैं। और हाँ, जितनी भी लेसन यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है उन सारी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो डोंट फॉरगेट टू चेक आउट। लेट्स स्टार्ट। तो आज की हमारी लेसन है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। तो कॉन्स्टिट्यूशन में इसकी प्रमाण है और वो भी आर्टिकल 76 के तहत आपको देखने को मिलेगी, जिसमें कि ऑफिस ऑफ अटॉर्नी जनरल है हमारी इंडिया की, और ये हाईएस्ट लॉ ऑफिसर होते हैं हमारी कंट्री की। ओके, अब देखते हैं कि इनकी अपॉइंटमेंट कैसी होती है और इनके टेन्योर कितने साल की होती है। तो अटॉर्नी जनरल, जिनको प्यार से एजी बोलते हैं, तो ये आपका अपॉइंट किए जाते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा, और ये वो पर्सन होते हैं जो कि क्वालिफाइड होनी चाहिए सुप्रीम कोर्ट के जज के लिए। यानी जो पर्सन सुप्रीम कोर्ट के जज के क्वालिफिकेशंस को, एक क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं, तो वही आपके अटॉर्नी जनरल हो सकते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो वो इंडिया के सिटीजन्स होनी चाहिए, और साथ ही साथ जो आपके कुछ हाई कोर्ट्स हो उसमें वो 5 साल के लिए और 10 साल के लिए कुछ हाई कोर्ट्स हो, और साथ ही साथ एक 10 साल के लिए वो एमिनेंट जूरिस्ट की तरह भी वो काम करे। 10 साल के लिए नहीं, आपके कुछ हाई कोर्ट्स में वो 5 साल के लिए काम करे, और एडवोकेट के तौर पर वो हाई कोर्ट में 10 साल के लिए काम कर चुके हो, और एमिनेंट जूरिस्ट की जैसा वो हो, और उनकी ओपिनियन के हिसाब से, यानी प्रेसिडेंट की ओपिनियन के हिसाब से उनको यहाँ पे अटॉर्नी जनरल बनाया जाएगा। और अगर टर्म्स देखें इनकी ऑफिस का, तो वो यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन की तरफ से फिक्स नहीं किया गया है। लेकिन जो कॉन्स्टिट्यूशंस है ना, यहाँ पे कोई भी प्रोविजंस भी नहीं देती है, कोई भी ग्राउंड भी नहीं देती कि उनको किस तर्ज पे हटाया जाएगा। जैसे कि हर किसी का मेंशन है, तो इनका वो कॉन्स्टिट्यूशन में भी मेंशन नहीं है। और ये ऑफिस जो होल्ड करते हैं ना, ये प्रेसिडेंट के प्रेशर से, यानी जब तक प्रेसिडेंट खुश है तब तक वो रह सकते हैं। ओके, और इसका मतलब ये है कि उनको प्रेसिडेंट ही हटाएंगे, कभी भी हटा सकते हैं, और वो खुद भी यहाँ पे अपनी ऑफिस को क्विट कर सकते हैं, और रेजिग्नेशन अगर उनको देना होगा तो वो प्रेसिडेंट को ही देंगे। वो जब रिज़ाइन करेंगे ना, तो गवर्नमेंट जो है यहाँ पे रेजिग्नेशंस जो है वो ले सकती है, और इनको रिप्लेस भी कर सकते हैं, और दूसरे को यहाँ पे अपॉइंट भी किया जा सकता है। जो रेन्यूमरेशंस है एजी का, वो भी यहाँ पे फिक्स नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन से, और वो इस तरीके का कुछ भी जो भत्ता वगैरह लेते हैं, यानी सैलरी अलाउंस जो भी लेते हैं, वो यहाँ पे प्रेसिडेंट के द्वारा डिटरमाइन किया जाता है। ओके, अब आते हैं ड्यूटीज़ और फंक्शंस की। उनकी ड्यूटी क्या है, उनकी फंक्शंस क्या है। वो चीफ लॉ ऑफिसर्स होते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के। तो उनकी ड्यूटी को अगर देखेंगे तो यहाँ पे वो एडवाइस करते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कुछ लीगल मैटर में, जो भी यहाँ पे प्रेसिडेंट के द्वारा उनको रेफर किया जाता है। दूसरी बात ये है कि वो यहाँ पे कुछ ड्यूटी भी परफॉर्म करते हैं जो कि लीगल कैरेक्टर में होती है, और यहाँ पे उनको प्रेसिडेंट के द्वारा जो यहाँ पे असाइन किया जाता है। साथ ही थर्ड बात है कि वो यहाँ पे फंक्शन भी डिस्चार्ज करते हैं जो भी उनको कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा दी जाती है, और कोई दूसरे लॉ के द्वारा भी। अब बात रही कि प्रेसिडेंट यहाँ पे असाइन करते हैं कुछ फॉलोइंग ड्यूटीज़, वो भी अटॉर्नी जनरल को। तो प्रेसिडेंट के द्वारा ऐसी क्या यहाँ पे फॉलोइंग ड्यूटीज़ दी जाती है अटॉर्नी जनरल को। तो सबसे पहला है कि उनको यहाँ पे अपीयर होना है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बिहाफ से सारे केसेस में जो सुप्रीम कोर्ट में चलती है। यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, यानी कोई भी एक सरकार यहाँ पे तो नहीं आ सकती सुप्रीम कोर्ट के यहाँ से, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बिहाफ में अटॉर्नी जनरल सुप्रीम कोर्ट में आते हैं और सारे हियरिंग सुनते हैं जितनी भी केसेस होती है। सेकंड बात ये है कि वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को रिप्रेजेंट भी करते हैं प्रेसिडेंट की तरफ से, और यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में। और ये आपका आर्टिकल दिया गया है आर्टिकल 143 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में, यानी ये कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन्ड है। मतलब पहली बात तो ये है कि वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से वो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में जाते हैं और सारी केसेस सुनते हैं। दूसरी बात ये है कि प्रेसिडेंट अगर उनको रेफ़र करती है कि हाँ आप स्पेशली इस केस के लिए आप इस यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट जाइए, या फिर किसी भी बात के लिए आप सुप्रीम कोर्ट जाइए, तो यहाँ पे अटॉर्नी जनरल सुप्रीम कोर्ट जाते हैं प्रेसिडेंट के बात पर। थर्ड बात ये है कि ये यहाँ पे किसी भी हाई कोर्ट में जाते हैं कोई भी केस से रिलेटेड, जब यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कंसर्न होती है। यानी स्टेट में भी तो हाई कोर्ट में जितने भी केसेस चलते हैं तो उसमें अटॉर्नी जनरल नहीं इंटरेस्ट लेते हैं, लेकिन अगर वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के कंसर्न में हो, इंटरेस्ट में हो, तो अगर यहाँ पे प्रेसिडेंट ने उनको कहे तो अटॉर्नी जनरल जो हाई कोर्ट में भी केस चलते हैं ना, तो वहाँ पे भी जाके वो बैठ सकते हैं। अब आते हैं इनके राइट्स और लिमिटेशन की, इनको क्या क्या हक दिया गया है और कहाँ कहाँ तक इनको सीमित रखा गया है। तो अगर इनकी ऑफिशियल ड्यूटीज़ की परफॉर्मेंस के तरफ पे देखें तो अटॉर्नी जनरल के पास राइट है कि वो सारे
कोर्ट में एज ए ऑडियंस वो बैठ सकते हैं। साथ ही उनको राइट है कि वो यहाँ पे बोल भी सकते हैं और यहाँ पे प्रोसीडिंग में पार्ट भी ले सकते हैं, जो भी यहाँ पे हाउस ऑफ पार्लियामेंट में होती है। यानी ना तो ये लोकसभा के सदस्य होते हैं, ना तो ये राज्यसभा के सदस्य होते हैं, ये दोनों के सदस्य होते हैं। ये दोनों के प्रोसीडिंग में बैठ सकते हैं, जवाब भी दे सकते हैं और यहाँ पे पार्ट भी ले सकते हैं। और अगर यहाँ पे जॉइंट सिटिंग होती है या फिर कोई भी कमेटी जो पार्लियामेंट में बनती है, तो वहाँ पे भी ये बैठ सकते हैं, प्रोसीडिंग में पार्ट ले सकते हैं और यहाँ पे उनके नाम पे ये काम भी किया जा सकता है। लेकिन उनको बस एक हक नहीं है कि उनको वहाँ पे वोट नहीं दे सकते। यानी कोई भी टाई होती है ना, जब कोई भी बिल पास होती है तो उसमें आपका लोकसभा में जो आपके लार्जेस्ट पार्टी होते हैं, अपोजिशन पार्टी होते हैं, उनसे यहाँ पे सहमत पूछा जाता है, तो वो लोग वोटिंग करते हैं। अगर टाई हो गई, इन द केस ऑफ टाई, तो भी वो वोट नहीं कर सकते और वो उनका प्राइमरी वोट देने का भी अधिकार नहीं है। तो वो वहाँ बैठ सकते हैं, हियरिंग सुन सकते हैं, अपनी भी राय विचार रख सकते हैं, ओके, ये सारी चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन वो वोट नहीं दे सकते। साथ ही वो सारी प्रिविलेजेस भी यहाँ पे इंजॉय करते हैं जो भी यहाँ पे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को दिया जाता है। कुछ लिमिटेशंस भी है उनके पास, तो ये लिमिटेशन भी आपको पता होना चाहिए कि कहाँ तक वो सीमित है, कहाँ तक वो काम कर सकते हैं। तो वो यहाँ पे एडवाइस नहीं कर सकते हैं और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अगेंस्ट में वो बोल नहीं सकते हैं। दूसरा बात है कि वो यहाँ पे एडवाइस नहीं कर सकते हैं किसी भी केस में जो भी यहाँ पे उनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से दिखाया जा रहा है और एडवाइस दिया जा रहा है, तो उस पर ये कुछ नहीं बोल सकते। थर्ड बात ये है कि यहाँ पे वो डिफेंड भी नहीं कर सकते। जो भी एक्यूज पर्सन अगर क्रिमिनल प्रोसिक्यूशंस में आपको दिखेगा ना, बिना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के परमिशन के वो किसी भी क्रिमिनल प्रोसिक्यूशंस में किसी भी पर्सनस को वो बचा नहीं सकते हैं। समझ रहे हैं? यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अगर उनको कहा कि आपको इस प्रोसिक्यूशंस में किसी भी इंसान अगर यहाँ पे अपराधी है तो उसको बचाना है तो जाइए, तभी वो बचा सकते, अदरवाइज़ वो ऐसा काम नहीं कर सकते। वो किसी भी क्रिमिनल प्रोसीडिंग में किसी भी अपराधी के बचाव में काम नहीं कर सकते हैं, ना ही बोल सकते हैं। चौथी बात यह है कि वो यहाँ पे अपॉइंटमेंट भी एक्सेप्ट नहीं कर सकते जो डायरेक्टर का होता है किसी भी कंपनी में और किसी भी कॉरपोरेशन में बिना परमिशन के। यानी ये पूरी तरीके से आप समझ सकते हो कि ये आपके रिमोट, अगर रिमोट कौन है, यहाँ पे गवर्नमेंट है और इनको चला रही है। तो इसका मतलब यही है कि बिना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के परमिशन के वो कोई काम नहीं कर सकते हैं। ओके, इतना तो समझ में आ गया। अटॉर्नी जनरल जो है उनको फुल टाइम यहाँ पे काउंसिल नहीं दिया गया है गवर्नमेंट के लिए, और ना ही यहाँ पे किसी भी कैटेगरी में फॉल होते हैं। यानी गवर्नमेंट सर्वेंट की जो भी कैटेगरी है, IAS, IPS, IFS, इसके कैटेगरी में ये फॉल नहीं होते। इनकी अपनी अलग से इनकी दर्जा है, ओके, इनकी सीट अलग से है। साथ ही अब एक और आती है सॉलिसिटर्स जनरल ऑफ इंडिया। ओके, तो सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया अगर आप अटॉर्नी जनरल के साथ साथ देखोगे तो यहाँ पे एक और अदर लॉ ऑफिसर्स है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के होते हैं, और ये होते हैं सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया। ये असिस्ट करते हैं अटॉर्नी जनरल को कि वो उनकी ऑफिशियल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को फुलफ़िल करें। और साथ में यहाँ पे नोट किया जाता है कि जितने भी सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे जो अटॉर्नी जनरल के जो ऑफिस होते हैं ना, वो यहाँ पे आपका कॉन्स्टिट्यूशंस के द्वारा बनाया गया है। साथ ही अगर दूसरे शब्दों में कहें तो आर्टिकल 76 जो है ना, यहाँ पे मेंशन नहीं की है किसी भी सॉलिसिटर जनरल और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल को। यानी ये अब ज़रूरत के हिसाब से बनाया जाता है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में इसका मेंशन नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन में सिर्फ अटॉर्नी जनरल का मेंशन है, और अटॉर्नी जनरल अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी अच्छे से काम करे, इसलिए इनके ऊपर एक हेड रखा गया है जो कि है सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया। ओके, अटॉर्नी जनरल जो है ना, ये मेंबर नहीं है सेंट्रल कैबिनेट के, और यहाँ पे सेपरेट लॉ मिनिस्टर जो है सेंट्रल कैबिनेट में होते हैं जो इस तरीके के लीगल मैटर्स को देखते हैं गवर्नमेंट लेवल पे। तो सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया का बस इतना ही काम है कि वो अटॉर्नी जनरल की जो अगर वो अपनी ड्यूटी नहीं निभा रहे, वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं निभा रहे, तो वो इनका ताकझाक करते रहते हैं। ओके, हर के ऊपर एक अथॉरिटी होती है ना, तो इसलिए अटॉर्नी जनरल के ऊपर भी इस तरीके की अथॉरिटी बनाई गई है। लेकिन याद रहे कि ये आपका कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं किया गया है, ये अलग से गवर्नमेंट अपने हिसाब से बनाती है, ताकि कहीं ना कहीं ये गवर्नमेंट, ये जो अटॉर्नी जनरल है ना, करप्शन ना करे, किसी तरीके से दूसरे पार्टी से ना मिल जाए, कुछ और झोल ना करे। तो बहुत सारी चीज़ें होती है। तो इस तरीके की इतनी बड़ी पोस्ट को होल्ड करने के लिए ना, इसके भी ऊपर एक अथॉरिटी को बैठाया गया है जो कि सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया। ओके, अब कुछ आर्टिकल आप देख सकते हो जो कि 76 है, 88 है और 105 है। 76 में आपके अटॉर्नी जनरल है। 88 में जो है अटॉर्नी जनरल को क्या राइट दिया गया है पार्लियामेंट के हाउस में, यानी वो वहाँ पे बोल सकते हैं, पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ज्वाइंट सिटिंग में बैठ सकते हैं, लेकिन वोट नहीं दे सकते। तो ये सारी जो राइट है ये आपका आर्टिकल 88 में। 105 की बात करें तो उनको क्या पावर दी गई है, प्रिविलेजेस दी गई है और क्या इम्यूनिटीज़ दी गई है, ये सारी कुछ मेंशन किया गया है। ओके, तो लेसन यहीं पे एंड होता है। तो ये लेसन भी ख़त्म हो गई। तो गाइस, अगर आपको ये अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूले, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हो, और मेरी अनअकैडमी की भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। और अगर आपको कोई भी डाउट, कोई सजेशन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। थैंक यू।